मेरी बहन का बेटा घर आया, गार्डन में रॉकेट लॉन्चर टॉय देखा और वो खुश हो गया। उसने तुरंत रॉकेट लॉन्च किया, जोर से जंप मारा और रॉकेट आसमान में छू गया। रॉकेट लॉन्चर टॉय एक फन और एनर्जेटिक तरीका है जिससे बच्चे स्क्रीन फ्री एक्टिव प्ले का मजा लेते हैं। हर लॉन्च के साथ उनका एक्साइटमेंट, स्टैमिना और इमेजिनेशन भी स्काई हाई हो जाता है। ये टॉय सिर्फ खेल नहीं, एक पॉजिटिव रूटीन हैबिट है जो आपके बच्चे को दौड़ने, कूदने और मुस्कुराने की आदत डाल देता है। आज लाए रॉकेट लॉन्चर टॉय, एक गिफ्ट जो सिर्फ एंटरटेन नहीं करता बल्कि उनकी ग्रोथ और हेल्थ दोनों को बूस्ट करता है।